अपने मोबाइल में क्लॉक ऐप खोलें। अलार्म, यहाँ हमारे द्वारा सेट की हुई सारी अलार्म की सूची होती है। ऐड, नई अलार्म सेट करने के लिए ऐड बटन पर क्लिक करें। टाइम, अलार्म का समय सेट करें, घंटे व मिनट चुनें। AM, रात 12 बजे से दोपहर 12 बजे तक का समय AM होता है। PM, दोपहर 12 बजे से रात 12 बजे तक का समय PM होता है। रिपीट, सेट की हुई अलार्म को हर दिन या हर हफ्ते दोहरा सकते हैं। हर दिन दोहराने के लिए सभी दिनों को चुनें। हफ्ते के निश्चित दिनों में दोहराने के लिए उन दिनों को चुनें। जब अलार्म बजती है तब मोबाइल में 2 बटन आते हैं। पहला डिसमिस, जिसे दबाने पर अलार्म बंद हो जाती है। दूसरा स्नूज, इसे दबाने पर अलार्म चुने हुए समय बाद फिर बजती है। रिंग, अलार्म रिंगटोन में आप अपनी पसंदीदा धुन चुन सकते हैं। सेव, सेव बटन पर क्लिक करके अलार्म को रक्षित करें। ऑन ऑफ, अलार्म चालू रखने के लिए ऑन एवं निष्क्रिय करने के लिए ऑफ करें। डिलीट, किसी अलार्म को हटाने के लिए कुछ देर दबाए रखें, फिर उसे डिलीट कर दें। वर्ल्ड क्लॉक, विश्व घड़ी में हम विश्व के अलग अलग शहरों का समय देख सकते हैं। ऐड, नए शहर को जोड़ने के लिए ऐड सिटी बटन को दबाएं। स्टॉप वॉच, खेल व प्रतियोगिताओं में स्टॉप वॉच का उपयोग करते हैं। स्टार्ट, चालू करने के लिए स्टार्ट बटन दबाएं। पॉज, रोकने के लिए पॉज बटन दबाएं। रीसेट, दोबारा शुरुआत करने के लिए रीसेट करें। टाइमर, कोई काम निश्चित समय के अंतराल में करना हो तब टाइमर सेट करते हैं। टाइमर का समय समाप्त होने पर रिंग बजती है।
पॉज बटन दबाकर रिंग बंद करें। आज की कक्षा में आने के लिए धन्यवाद।